एक बार की बात है। एक तोता था जिसका नाम मिट्ठू था। मिट्ठू बहुत शरारती और होशियार था। वह बच्चों को हर दिन नए नए शब्द सिखाता। एक दिन उसने सोचा, आज मैं सबको हंसाऊंगा। वह रसोई में गया और सब्जियों के नाम मजाकिया अंदाज में बोलने लगा। टमाटर लाल टोपी वाला, आलू गोलू मोलू, गाजर लंबी बहन। बच्चे हंस हंस कर लोटपोट हो गए। फिर मिट्ठू ने समझाया, हर सब्जी हमारे शरीर के लिए जरूरी है। बच्चों ने मजे से सीख लिया कि हंसी के साथ पढ़ाई और सेहत दोनों मिल सकती हैं। मिट्ठू सबका सबसे प्यारा दोस्त बन गया।